हेलो वेलकम बैक। तो ये मेरा गेमिंग कीबोर्ड है, इसका भी हम करते हैं रिव्यू। ये पार्ट 1 है, पार्ट 2 भी आएगा। तो लेट्स स्टार्ट विद इट्स ऑन एंड ऑफ सिस्टम। F दबा के ये करेंगे तो हम ये ऑफ हो जाएगा, इस तरह ऑन हो जाएगा। फिर इसका ये फंक्शन है, यहाँ से आपकी पैटर्न चेंज होते हैं। आपका पैटर्न जो है वो रिदम में आता है, ठीक है। नंबर 3 पे है, यहाँ से आपका पैटर्न जो है स्टॉप पे आता है और इसके कलर चेंज होते हैं, ठीक है। नंबर 4 पे आप अपना डिज़ायर्ड कलर कर सकते हैं। अप्लाई, ग्रीन, पिंक। यहाँ से आप कर सकते हैं इंस्टेंट कलर चेंज, ब्लू, वाइट, डार्क ब्लू, रेड, ग्रीन, पिंक, येलो, लाइट ब्लू, वाइट, ठीक है। यहाँ से होते हैं जी इसके पैटर्न्स एक्टिवेट। पैटर्न्स में भी 3 तरह के पैटर्न्स हैं, यहाँ पे 3 तरह के शेड्स हैं, देख रहे हैं।